Hello guys, good morning, very good morning, and welcome to the another awesome session of Science and Technology, Environment and Ecology Current Affairs. I welcome you all. Let's start our session. Guys, let's crack UPSC CSE with India's largest learning platform, UnAcademy. You already experiencing the education revolution on UnAcademy. This is about me, guys. On UnAcademy, you will get daily live classes, which I am conducting daily live classes on UnAcademy at 8 a.m. every day. Every day, 8 a.m., I am conducting the daily live classes on UnAcademy. So do join me, guys, there. Fine. Then on UnAcademy, you will get another benefit, like structured courses are available. These are structured courses that will help you for prelims as well as mains examination. Live test and quiz is also available on UnAcademy. Like, we are planning to conduct a next live test of ours on Sunday, this coming Sunday, guys. So be ready, study hard, work hard, so that you will be on the leaderboard. All these videos, they are recorded, so you can watch them as many times as you want. These are India's top educators who will help you to crack UPSC CSE. You can see them. Okay, these are the subjects. And this is important, guys. UnAcademy subscription, there are many options. A serious candidate should go for a 12-month subscription. It will cost you 44,000 rupees. No, it will cost you only 39,000 rupees, because you got 10% discount because of this code of success. The code of success, that is SKUS. SKUS code is important whenever you are subscribing for UnAcademy for 10% discount. Clear? Next, jo hai, in case of 24-month subscription, instead of paying 64,000 rupees, you will pay only 57,600, because you used this code and got 10% discount. SKUS code, code of success. So do remember the code SKUS. Okay, so good morning to everybody, guys. Good morning. Good morning. Okay, let me see who all joined our session. Rafael Di Gesto, good morning, Rafael. So guys, Lakshmi, good morning. Fine. So good morning to everybody. Hello, Mayuri Sherke. Hello. Hi. So this is all we discussed already. These are the current affairs of 12th July. Fine. Everything is done. We discuss everything in detail, in depth, including the Siang River. Yes or no? Yes, we discussed. Fine. Then we discussed about Poba Reserve Forest. It is important. Agniva, good morning. Ashu, good morning. So Poba Reserve Forest हमने discuss किया था properly, एकदम अच्छे से discuss किया था. Fine. Then we also discuss this understanding forest fires and their effect on carbon emission. Then we discuss normalized burn ratio. ये भी हमारा हो चुका है. Fine. इसके बाद जो हमें डिस्कस स्टार्ट करना था वो था ये फॉरेस्ट फायर्स, द गुड एंड द बैड. गाइस, व्हेनेवर वी हियर द वर्ड फॉरेस्ट फायर, वी नॉर्मली कंसिडर दैट इट विल बी अ प्रॉब्लम, दैट इट विल बी अ बैड. सो गाइस, फॉरेस्ट फायर्स, दे आर नॉट ऑलवेज बैड. आई होप यू स्टडीड इन योर ज्योग्राफी सेक्शन दैट टू मेंटेन द ग्रासलैंड इकोसिस्टम, फॉरेस्ट फायर्स आर इम्पॉर्टेंट. अगर हमें ग्रासलैंड इकोसिस्टम को ग्रासलैंड ही रखना है तो फॉरेस्ट फायर और वाइल्ड फायर, दे प्ले अ वेरी इंपॉर्टेंट रोल, गाइज. विदाउट फॉरेस्ट फायर, ग्रासलैंड विल कन्वर्ट इन टू अ श्रब फॉरेस्ट एंड इन फ्यूचर इट विल कन्वर्ट इन टू अ फॉरेस्ट. ग्रासलैंड ग्रासलैंड रहेगी ही नहीं अगर वहां पे क्या नहीं होगा, अगर वहां पे फॉरेस्ट फायर या वाइल्ड फायर नहीं होगी तो. फाइन, ये ज्योग्राफी में आपने पढ़ा हुआ है. देन आपने पढ़ा होगा नीलगिरी थार का जो हैबिटेट है ना, ये करंट अफेयर में था. तो मेंटेन दैट नीलगिरी थार हैबिटेट, हम पर्पसफुली बर्निंग करते हैं, हम पर्पसफुली बर्निंग करते हैं. यस प्रांजलि, क्लियर. सो वन बाय वन, नॉर्मली वी थिंक फॉरेस्ट फायर इज डिसास्टर. नो, इट इज नॉट ऑलवेज. Actually, there are some kinds of forest fires. They are beneficial to the environment. तो यहाँ पे पहला पॉइंट आपको याद रखना है. Number one, forest fires are not always disastrous. Forest fires are beneficial also. This is first point that you need to remember. Now, how they are beneficial? How they are beneficial? Guys, suppose हम यही पे example लेते हैं.
दिस इज द फॉरेस्ट एरिया, सपोज ये पूरा फॉरेस्ट का पैच है, ठीक है, दिस इज द पैच ऑफ द फॉरेस्ट एंड बिकॉज ऑफ सम रीजन, गुड मॉर्निंग टू एवरीबडी, नो लक्ष्मी बौरासी, एक्चुअली फॉरेस्ट फायर एड्स न्यूट्रिएंट्स टू द सॉइल, फाइन। तो अब यहां देखिए, बिकॉज ऑफ सम रीजन फॉरेस्ट फायर स्टार्टेड इन दिस सेक्शन ऑफ द फॉरेस्ट, यहां पे फॉरेस्ट फायर या वाइल्ड फायर स्टार्ट हो गई। ओके, नाउ दिस फॉरेस्ट फायर विल स्प्रेड, इट विल ट्रेवल टूवर्ड्स दिस डायरेक्शन, दिस फॉरेस्ट फायर इज स्प्रेडिंग इन दिस डायरेक्शन। नाउ द पीपल और द फॉरेस्ट पीपल और द फॉरेस्ट ऑफिसर्स, दे केम टू नो कि इस फॉरेस्ट या एक रीजन में फॉरेस्ट फायर स्टार्ट हुई है एंड दे आर अलार्म्ड, दे आर वरीड। व्हाट दे डिड, दे केम हियर, उन्होंने देखा कि कितने स्पीड से वो स्प्रेड हो रही है और वो क्या हो गया, वो यहां पे आ गए और उन्होंने ये वाला पैच क्या किया, इस पैच को दे स्टार्टेड बर्निंग, दिस पैच दे स्टार्टेड फायर इन दिस पैच। Okay, listen to this carefully. And what happened, because of the fire in this patch, because of the fire in this patch, when this forest fire, while spreading, when this forest fire reached here, यहाँ पे forest fire stop हो गई, forest fire stopped, because इन्होंने पहले ही क्या किया, they burned all, these people, they burned all dry organic matter like leaves and all. तो अब इस फॉरेस्ट को फ्यूल ही नहीं है, यहां आते ही इस फॉरेस्ट को फ्यूल मिलना स्टॉप हो गया एंड बिकॉज देर इज नो फ्यूल, तो ये फॉरेस्ट फायर रुक गई, दिस फॉरेस्ट फायर स्टॉप्ड। तो क्या हो गया, बिकॉज वी स्टार्टेड फायर इन दिस पैच, तो ये वाला फॉरेस्ट बच गया, दिस फॉरेस्ट सेव्ड। तो देखिए, फॉरेस्ट फायर बेनिफिशियल हो गई यहां पे, क्योंकि हमने क्या किया, जो भी मटेरियल उस फॉरेस्ट फायर को फ्यूल प्रोवाइड कर देता, हमने उस सारे मटेरियल को क्या कर दिया, पहले ही बर्न कर दिया, कंट्रोल्ड मैनर में, इन कंट्रोल्ड वे, कंट्रोल्ड वे, दे कैरिड अलोंग विद देम, दे कैरिड एक्सटिंग्विशर्स, ताकि वो यस वेरी गुड वी शर्मा, या इसे बैक बर्निंग भी कहा जाता है। तो उससे क्या होगा कि वो एक्सटिंग्विशर भी कैरी करते, तो दिस फायर जो आर्टिफिशियली हमने स्टार्ट किए ना, दिस विल नॉट स्प्रेड बियॉन्ड दिस पैच। तो ये हो गया बेनिफिशियल फायर, यहां पे वही दिया है। देखिए, अ कंट्रोल्ड बर्न इज अ वाइल्ड फायर दैट पीपल सेट इंटेंशनली फॉर स्पेसिफिक पर्पज, फॉर स्पेसिफिक पर्पज। नो दीक्षा, नॉट होल फॉरेस्ट इज ड्राई, बट जो जो ड्राई होगा दैट विल बर्न ना, दैट विल बर्न। ओके, यस वी शर्मा, ओके। देखिए, इन पार्ट बिकॉज दे कैन स्टॉप, हेल्प स्टॉप एंड आउट ऑफ कंट्रोल वाइल्ड फायर। अभी मैंने आपको आउट ऑफ कंट्रोल वाइल्ड फायर स्टॉप करने के लिए किस तरह से फायर यूज करना है, यस करेक्ट करेक्ट बिलास, मैंने आपको एक्सप्लेन किया। इस टेक्निक को हम कहते हैं बैक बर्निंग। सो इफ आई से बैक बर्निंग इज अ यूजफुल टाइप ऑफ फॉरेस्ट फायर, इफ आई से बैक बर्निंग इज अ यूजफुल फॉरेस्ट फायर, तो ये मैं सही कह रहा हूं या गलत, दिस इज करेक्ट और रॉन्ग गाइस। दीक्षा भदौरिया, आगे का फायर फॉरेस्ट ड्राई था, आप समझ नहीं रहे हो, हमने क्या किया, आगे का फॉरेस्ट बचाने के लिए, आगे का फॉरेस्ट बचाने के लिए बीच में हमने फॉरेस्ट फायर स्टार्ट किया और वहां पे जितना भी ड्राई मटेरियल था वो बर्न कर दिया कंट्रोल्ड मैनर में, तो वो फॉरेस्ट फायर स्प्रेड नहीं होगी। आगे के फॉरेस्ट में भी ड्राई मटेरियल है, लेकिन उस पैच में हमने कंट्रोल वे से फॉरेस्ट को स्टार्ट किया, हमने उसे स्प्रेड नहीं होने दिया आगे, हमने उसे आगे स्प्रेड नहीं होने दिया। दीक्षा,
ठीक है, इट्स नॉट मेसी, इट इज वेरी सिंपल। जो इनकमिंग वाइल्ड फायर है उसको जो भी फ्यूल मिलने वाला था वो हमने वहां पे बर्न करके खत्म कर दिया, तो अब वो इनकमिंग फॉरेस्ट फायर स्प्रेड नहीं हो पाएगी। ठीक है, आगे के फॉरेस्ट में भी ड्राई मटेरियल है, पीछे के में भी ड्राई था, इसलिए पीछे का बर्न हो गया, आगे का बच गया, क्योंकि हमने बीच में उसके लिए ड्राई मटेरियल बचा ही नहीं, रखा ही नहीं। क्लियर, अंडरस्टूड? सो दैट्स इट, बैक बर्निंग समझ में आ गया सभी को? दिस इज वन एग्जाम्पल ऑफ बेनिफिशियल फॉरेस्ट फायर, दिस इज वन एग्जाम्पल ऑफ बेनिफिशियल फॉरेस्ट फायर। तो वन हो गया बैक बर्निंग। ओके, मैं दूसरा बेनिफिशियल एग्जाम्पल आपको बता देता हूं। यस वी शर्मा, हमने चेन ब्रेक कर दी। ओके, यस सानिया, दैट्स व्हाई दिस क्लास इज इंपॉर्टेंट। आपने जो सोचा भी नहीं था वो सब यहाँ पे आप करोगे, एंड दैट्स व्हाई आईएएस ऑफिसर्स दे आर डिफरेंट देन दी अदर। कॉमन लोगों से वो अलग तरीके से सोचते हैं क्योंकि उन्हें अलग तरीके से इंफॉर्मेशन और नॉलेज मिल जाता है। ओके, क्लियर, क्लियर। दूसरा, वी यूज फॉरेस्ट फायर फॉर बेनिफिशियल पर्पस, दैट इज शिफ्टिंग कल्टिवेशन। शिफ्टिंग कल्टिवेशन, या इसी को आप क्या कहते हो, स्लैश एंड बर्न कल्टिवेशन, या इसी को आप क्या कहते हो, स्लैश एंड बर्न कल्टिवेशन। तो ये एक्चुअली बेनिफिशियल नहीं है, बट यहां पे जो हम फॉरेस्ट फायर स्टार्ट कर रहे हैं दैट इज फॉर सम बेनिफिशियल पर्पस। यहां पे हम पर्पसफुली फॉरेस्ट फायर स्टार्ट कर रहे हैं क्योंकि हमें वहां पे एग्रीकल्चर करना है। इस शिफ्टिंग कल्टीवेशन या स्लैश एंड बर्न कल्टीवेशन में जब हम फॉरेस्ट का एक पैच कंट्रोल्ड वे में जब हम उसे बर्न कर देते हैं, तो उससे क्या होता है, उस बर्निंग की वजह से जो भी न्यूट्रिएंट्स है जो प्लांट में थे, फॉरेस्ट के प्लांट और ग्रास में थे, वो सब अब किस में चले गए, सॉइल में चले गए, और एरिया भी क्लियर हो गया फॉर एग्रीकल्चर। अब वहां पे जब आप कोई क्रॉप ग्रो करोगे तो उस क्रॉप को रिच न्यूट्रिएंट रिच सॉइल मिल गई, ठीक है, और इस वजह से वहां पे बहुत अच्छा क्रॉप प्रोडक्टिविटी या एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी अवेलेबल है। ओके, माउली, चंदू माउली, दैट इज नॉट पॉसिबल, दिस इज अ बायलिंगुअल क्लास, तो आई एम एक्सप्लेनिंग इन हिंदी एज वेल एज इंग्लिश। ओके, ओके, प्लीज रिमेंबर वॉट एवर बिलास इज सेइंग, पोडू चासा, दिस इज द टर्म दैट इज यूज फॉर स्लैश एंड बर्न कल्टिवेशन और शिफ्टिंग कल्टिवेशन और झूम कल्टिवेशन इन ओडिशा। दिस इज इंपॉर्टेंट गाइज, बिकॉज आपको प्रिलिम्स में शिफ्टिंग कल्टिवेशन पे देर आर क्वेश्चंस। क्लियर, अंडरस्टूड? तो यहाँ पे क्या हुआ, दिस शिफ्टिंग कल्टिवेशन इज, दिस फॉरेस्ट फायर इज फॉर बेनिफिट। थर्ड एग्जाम्पल ऑफ बेनिफिशियल फॉरेस्ट फायर, टू मेंटेन ग्रासलैंड कैरेक्टरिस्टिक्स, वी पर्पसफुली स्टार्ट फॉरेस्ट फायर एंड दैट फॉरेस्ट फायर इज वेरी बेनिफिशियल टू दी ग्रासलैंड। अब ग्रासलैंड कैरेक्टरिस्टिक कैसे मेंटेन करना है, देखिए व्हाट हैपेंस, एवरीबॉडी नोज, व्हेन देयर आर रॉक्स, इन रॉक्स पे लाइकेंस एंड मॉस विल ग्रो एंड बिकॉज ऑफ दिस लाइकेंस एंड मॉस, दिस रॉक विल कन्वर्ट इंटू सबस्ट्रैटम, इकोलॉजिकल सबस्ट्रेशन, इट विल कन्वर्ट इंटू सबस्ट्रैटम। अब इस सबस्ट्रैटम में नॉर्मली सिर्फ एक ही ग्रो हो सकता है, दैट इज ग्रास, तो ये हो गई ग्रासलैंड। बट बिकॉज ऑफ इकोलॉजिकल सक्सेशन दिस ग्रासलैंड विल कन्वर्ट इनटू फॉरेस्ट इफ वी डू नॉट बर्न दिस ग्रासलैंड, व्हाट हैपेंस, यस इट इंपैक्ट्स एनवायरनमेंट, इट इंपैक्ट्स एटमॉस्फेयर, वैशाली, इट इंपैक्ट्स एटमॉस्फेयर। पोलमी राय, बैक बर्निंग का मीनिंग होता है, पोलमी आई विल एक्सप्लेन दैट यू ऑन व्हाट्सएप और यू कैन रीड वॉच दिस इन रिकॉर्डेड फॉर्मेट। ओके, अब देखिए हम करते क्या है, सी दिस इज द ग्रास, ओके दिस इज ग्रास, व्हेन वी बर्न दिस ग्रास, तो ये अर्थ का सरफेस है, ये ग्रास के रूट्स है विच आर बिलो सॉइल एंड दिस इज द ग्रास अबव सॉइल। ओके, तो जब हम इसे बर्न करेंगे ना, तो दिस विल बर्न, ये वाला जो ग्रास है, ग्रास का ऊपर का पार्ट बर्न हो जाएगा, लेकिन ग्रास के जो
ग्रास के जो रूट्स है ना दे विल रिमेन वायबल बिलो सॉइल रूट दिस विल बर्न बट द रूट्स ऑफ ग्रास विल रिमेन वायबल बिलो सॉइल और जब बाद में रेनफॉल होगा तो दीज रूट्स विल अगेन ग्रो इन टू ग्रास. इस प्रोसेस में क्या होता है, ग्रास विल बर्न बट रूट्स विल नॉट. ओके, क्या क्या बर्न होता है, ग्रास विल बर्न. उसके बाद इन एनिमल्स में ग्रास ईट करने के लिए एनिमल्स द एनिमल्स दे ब्रॉट सम सीड्स ऑफ ट्रीज तो सीड्स ऑफ ट्रीज विल बर्न. ओनली ग्रास इन ग्रासलैंड सर्वाइव्स फॉरेस्ट फायर बिकॉज ओनली ग्रास इन ग्रासलैंड सर्वाइव्स इन फॉरेस्ट फायर बिकॉज roots of the grass remain viable below soil that is not possible with trees. So trees burn ho jayenge, seeds burn ho jayegi, grass burn ho jayega, lekin next time jaise rainfall hoga again grass will grow. That's why if we want to maintain, if we want to, hello Himanshu Goyal, how's you Himanshu? If we want to maintain the characteristic of grassland, what we do, we purposefully burn grassland. Nilgiri mein, नीलगिरी थार का जो हैबिटेट है, ये द हिंदू में न्यूज थी. नीलगिरी थार का हैबिटेट मेंटेन करने के लिए व्हाट वी वेर डूइंग, वी वेर बर्निंग दी ग्रासलैंड्स इन नीलगिरी. आई विल शो यू. ओके, सी दिस इज द न्यूज, दिस इज द न्यूज फ्रॉम द हिंदू. If you can see, this is the news of the Hindu. What this news is saying? This news is saying large scale burning of grassland detrimental to invertebrates. Study. Large scale burning of grassland detrimental to invertebrates. Study. मतलब हो क्या रहा है? ये जुलाई 2019 मतलब exactly एक साल पुरानी news है. See. A researcher left collecting grasshoppers from burned areas of Erivakulam National Park. Remember, this Erivakulam National Park is in Kerala. Fine. अब यहाँ पे आप देखिए, बहुत important है ये वाला part पढ़ लीजिए आप. This part. Study from Erivakulam National Park says prescribed strategy. ये वाला part. Prescribed strategy to conserve three-eaten ungulates adversely impact many species. Many species. Kundan Chauhan, I am very happy you joined for the first time. Just wait till the end. Class जब तक खत्म नहीं होता आप यही रुकिए, आपको क्लास के एंड में बहुत इंटरेस्टिंग चीज बताऊंगा मैं, ठीक है? और बीच में अगर आपको कुछ समझ में नहीं आता तो यू कैन आस्क मी कुंदन. ओके फाइन. आप पर देखिए अनग्यूलेट, आपको पहले ही पता है ना अनग्यूलेट का मतलब क्या होता है. प्लीज आंसर मी इन द लाइव चैट, वॉट इज द मीनिंग ऑफ अनग्यूलेट. तो यहाँ पे हो क्या रहा है, दे आर पर्पजफुली बर्निंग, प्रिस्क्राइब्ड बर्निंग ऑफ लार्ज ट्रैक ऑफ ग्रासलैंड्स फॉर द कंजर्वेशन ऑफ थ्रीएटर्न अनग्यूलेट्स इन एर्वाकुलम नेशनल पार्क. ओके, जिसकी वजह से हो क्या रहा है, व्हाट इज हैपनिंग, या आप देख लीजिए प्रिस्क्राइब्ड बर्निंग. दिस इज वेरी क्रूशियल गाइज फॉर योर मेन्स आंसर राइटिंग एज वेल एज फॉर योर प्रिलिम्स. ओके, ऋषभ कुशवा, हाय ऋषभ, हाउज यू. यस, रमनदीप कौर ने करेक्ट आंसर दिया. अनग्यूलेट का मीनिंग क्या होता है, दोज हु हैव हूप्स. नीलगिरी थार, इट इज अनग्यूलेट और उसे हमने प्रोटेक्ट करना है, तो उसे प्रोटेक्ट करने के लिए वी नीड टू मेंटेन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रासलैंड एज अ एंड एज यू नो जो नीलगिरी है या वेस्टर्न घाट है यहाँ पे बहुत ज्यादा रेनफॉल होता है. यस सुब्रता, करेक्ट. स्टोन कोल्ड ने भी करेक्ट आंसर दिया. रश्मि तोमर, गुड मॉर्निंग. तो यहाँ पे रेनफॉल ज्यादा होता है तो नेचुरली ग्रासलैंड का कैरेक्टरिस्टिक मेंटेन नहीं रहेगा, तो उस ग्रासलैंड का कैरेक्टरिस्टिक मेंटेन रखने के लिए हम पर्पसफुली प्रिस्क्राइब्ड बर्निंग करते हैं. लेकिन इस बर्निंग की वजह से ये आपका अनग्यूलेट तो बच गए, बट प्रॉब्लम किसे हो रहा है, इट इज डेट्रीमेंटल टू एंडेमिक इनवर्टिब्रेट्स इंक्लूडिंग ग्रास ओवर्स. इंसेक्ट की डेथ हो रही है. नीलगिरी थार को हमने बचा लिया लेकिन इंसेक्ट मर रहे हैं. सो दिस इज द प्रॉब्लम. समझ में आया? मैंने आपको ग्रासलैंड का कैरेक्टरिस्टिक मेंटेन करने के लिए एक लाइव एग्जांपल दे दिया. आई गेव यू द लाइव एग्जांपल ऑफ एर्वाकुलम नेशनल पार्क एंड प्रोटेक्शन ऑफ, प्लीज टेल मी इन द लाइव चैट. क्लियर, अंडरस्टूड?
आई होप यू गाइज अंडरस्टूड दिस. नाउ आई एम गोइंग टू द नेक्स्ट टॉपिक. हमारी स्लाइड्स में हम वापस जाते हैं. एक्चुअली दिस इज द ब्यूटी की वेन यू टीच ऑन यूट्यूब यू कैन शो थिंग्स ऑनलाइन एज वेल. ओके यस करेक्ट करेक्ट दीक्षा त्रिशा मोहपात्रा करेक्ट. स्वाति बंगाल हाय स्वाति. अभी बताया पोलमी अनग्यूलेट का, उसके लिए आपको मेरे प्रीवियस वीडियोस देखने पड़ेंगे. ओके क्लियर फाइन. सो समझ में आ गया हाउ फॉरेस्ट फायर कैन बी यूजफुल. इट कैन बी यूजफुल इन द फॉर्म ऑफ बैक बर्निंग. इट कैन बी यूजफुल फॉर एग्रीकल्चर एज वेल एज इट कैन बी यूजफुल टू मेंटेन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रासलैंड. इट कैन बी यूजफुल टू मेंटेन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रासलैंड गाइस. ओके ऋषभ मैं आपका नाम और भी बार बार लूंगा अगर आप रेगुलरली क्लास अटेंड करोगे और अगर आप यूपीएससी क्रैक करोगे. ओके ऋषभ फाइन. सो दैट्स इट. अब देखिए वन बाय वन ये मैंने आपको ऑलरेडी सब कुछ एक्सप्लेन किया. अब ये कंसेप्ट क्लियर हो गई है आपकी. आपको सिर्फ मैं फैक्ट दे रहा हूं. अभी देखिए कंट्रोल्ड बर्न्स दे आर यूज टू प्रिवेंट फॉरेस्ट फायर. ये मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया. कंट्रोल्ड बर्न्स दे आर यूज टू प्रिवेंट फॉरेस्ट फायर ऑलरेडी टोल्ड यू. काजल सिंह गुड मॉर्निंग. ओके देन सेकेंड जो चीज है देखिए ये फॉरेस्ट फायर कोई हर बार मैनमेड होती है. एवरी टाइम दीज फॉरेस्ट फायर दे आर मैनमेड और दे आर बिकॉज ऑफ एंथ्रोपोजेनिक रीजंस. नो इवन बिफोर ह्यूमन इन्वॉल्वमेंट पहले से ही नेचुरल लो इंटेंसिटी वाइल्ड फायर विल अकर आफ्टर एवरी फ्यू ईयर्स. किस लिए? टू बर्न अप द फील्ड, टू बर्न अप द प्लांट डेब्रिस, टू बर्न द डेड ट्रीज ताकि यंग और हेल्दी ट्रीज और वेजिटेशन ग्रो हो सके. ताकि यंग और हेल्दी ट्रीज या वेजिटेशन ग्रो हो सके. चलिए वापस जाते हैं हम फिर से. हमने देखा कि फॉरेस्ट फायर आर बेनिफिशियल. व्हाई फॉरेस्ट फायर आर बेनिफिशियल? इन द फॉर्म ऑफ बैक बर्निंग दे विल प्रोटेक्ट और प्रिवेंट स्प्रेड ऑफ फॉरेस्ट फायर. इन द फॉर्म ऑफ बैक बर्निंग दे विल प्रोटेक्ट और प्रिवेंट फॉरेस्ट फायर स्प्रेड ऑफ फॉरेस्ट फायर. सेकेंड दे हेल्प टू मेंटेन द कैरेक्टरिस्टिक ऑफ ग्रासलैंड्स. थर्ड फॉरेस्ट फायर दे हेल्प टू क्लियर द रीजन फॉर एग्रीकल्चरल पर्पस. ये बेनिफिट्स हो गए ठीक है. फोर्थ बेनिफिट आपको यहां पता चल रहा है. सी व्हेन देयर इज अ फॉरेस्ट फायर तो क्या क्या बर्न हो जाता है. क्या क्या बर्न हो जाता है? फ्यूल बर्न हो जाता है लाइक ड्राई लीव्स, ड्राई ब्रांचेस. ओके देन ड्राई ट्रीज, डेड ट्रीज, ये सब बर्न हो जाएगा. अब ये यहां पे रहेंगे तो क्या प्रॉब्लम है? प्रॉब्लम ये है कि ये जो डेड ऑर्गेनिक मैटर है, डेड ऑर्गेनिक मैटर इट फॉर्म्स अ कवर अबाउ द सॉइल. सॉइल के ऊपर ये डेड ऑर्गेनिक मैटर क्या फॉर्म करता है? कवर फॉर्म करता है. एंड बिकॉज ऑफ दिस कवर जो सीड्स है वो जर्मिनेट नहीं हो पाती. सीड्स विल नॉट बी एबल टू जर्मिनेट. सीड्स विल नॉट बी एबल टू जर्मिनेट. गुड मॉर्निंग अमन. ओके और अगर ये सब बर्न हो जाएगा, एवरीथिंग इज बर्न, तो उससे क्या होगा? सीड्स विल जर्मिनेट. नई सीड्स जर्मिनेट होगी. उसके बाद जो यंग प्लांट्स है जो कि इस डेड ऑर्गेनिक मैटर की वजह से ऊपर नहीं आ पा रहे थे, दीज यंग प्लांट्स विल ग्रो. तो बेसिकली जैसे हम ह्यूमंस अगर किसी की डेथ हो जाती है तो वी बर्न दैट पर्सन सो दैट न्यू पीपल और हम जगह ले सके. ओल्डर को डिस्ट्रॉय किया जाता है उनके डेथ के बाद ताकि यंगर लोग उनकी जगह ले सके. इट इज डिफरेंट कि कांग्रेस इज नॉट डूइंग दैट, दैट्स व्हाई यंगर लीडर्स आर लीविंग द कांग्रेस. आई एम नॉट फॉर दैट बट आ गया एकदम से फाइन अंडरस्टूड. तो देखिए नेक्स्ट बेनिफिट आपको पता चला. दिस फॉरेस्ट फायर मेक्स वे फॉर यंग हेल्दी ट्रीज एंड वेजिटेशन टू थ्राइव. दिस फॉरेस्ट फायर मेक्स वे फॉर यंग हेल्दी ट्रीज एंड वेजिटेशन टू थ्राइव. Isn't it great? It is so cool. Yes, it is fertile, V. Sharma. It is fertile. जब भी ऑर्गेनिक मैटर बर्न होगा तो न्यूट्रिएंट विल बी रिलीज्ड इनटू द सॉइल. यस करेक्ट अनीशा महाजन. सो दैट्स इट गाइस. इस स्लाइड से इतना ही याद रखना. मैंने आपको पहले कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग दे दी एंड नाउ आई एम गिविंग यू द फैक्ट्स. ओके नाउ आई एम गिविंग यू द फैक्ट्स. नेक्स्ट
देखिए, मैंने आपको पहले ही कहा था कि दीज ग्रासलैंड्स दे टू मेंटेन देयर कैरेक्टर्स व्हाट वी नीड फॉरेस्ट फायर। तो देखिए कुछ फैक्ट्स, दैट इज फॉर योर प्रिलिम्स। रिमेम्बर 40.5% टेरेस्ट्रियल लैंड एरिया इज कवर्ड बाय ग्रासलैंड। तो इट इज द लार्जेस्ट इकोसिस्टम और इट इज द लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम ऑन द अर्थ। रिमेम्बर फॉर योर प्रिलिम्स, विच इज द लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम ऑन द अर्थ? इट इज द सर एश आफ्टर फायर विल नॉट मेक अ कोर। नो मुकेश ललित, एश इज वेरी लाइट, इट विल बी स्प्रेड बाय द विंड्स। विंड्स की वजह से वो एक जगह से दूसरी जगह चली जाएगी। क्लियर? अंडरस्टूड? अंडरस्टूड? तो अब देखिए, ये फैक्ट याद रखनी है आपको। ग्रासलैंड इज द लार्जेस्ट टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम ऑन द अर्थ। ये क्लोज टू 40.5% टेरेस्ट्रियल लैंड एरिया कवर करती है। एंड यू ऑलरेडी हैव द नॉलेज ऑफ ग्रासलैंड्स। आई विल नॉट गो बैक टू दैट। दो टाइप की ग्रासलैंड होती है, ट्रॉपिकल एंड टेम्परेट, और उनके नाम आपको पता है। देखिए, दूसरा इंपॉर्टेंट फंक्शन ऑफ ग्रासलैंड इज सिक्वेस्ट्रेशन एंड स्टोरेज ऑफ कार्बन। रिमेंबर, ये हर किसी का है। एवरी टेरिस्ट्रियल इकोसिस्टम, वेदर इट इज डेसिड्यूस फॉरेस्ट, वेदर इट इज एवरग्रीन फॉरेस्ट, वेदर इट इज मैनग्रोव फॉरेस्ट, वेदर इट इज ग्रासलैंड, वेदर इट इज स्क्रब लैंड, एनी थिंग, दे डू सिक्वेस्टर एंड स्टोर द कार्बन। कार्बन सिक्वेस्ट्रेशन एंड स्टोरेज ये सब करते हैं। फाइन, सो दिस इज ऑल फ्रॉम दिस स्लाइड। वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट स्लाइड। ओके, रिमेंबर, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर प्रिलिम्स। विच टाइप ऑफ सॉइल इज प्रेजेंट इन ग्रास लैंड? द नेम ऑफ दैट सॉइल इज मॉलिसॉल। रिमेंबर फॉर योर प्रिलिम्स, मॉलिसॉल सॉइल्स दे आर प्रेजेंट इन द ग्रास लैंड्स। याद रहेगा, मॉलिसॉल सॉइल्स आर प्रेजेंट इन द ग्रास लैंड। विल यू रिमेंबर दिस? प्लीज रिमेंबर। ओके, अब यहां पे एक रीजन मैंने आपको ऑलरेडी बताया है। ग्रास कैन रिकवर फ्रॉम फायर बिकॉज बिलो ग्राउंड रूट्स आर स्टिल वायबल। ग्रास कैन रिकवर फ्रॉम फायर बिकॉज बिलो ग्राउंड रूट्स आर स्टिल वायबल। ट्रीज डू नॉट हैव, ट्रीज क्यों डेथ होती है उनकी? बिकॉज दे डू नॉट हैव बेसल मेरिस्टमैटिक टिश्यू। मतलब बिलो सॉइल दे डू नॉट हैव मेरिस्टमैटिक टिश्यू दैट विल अलाउ देम टू ग्रो अगेन आफ्टर बर्निंग। दैट्स व्हाई ट्रीज डाई एंड ग्रास सर्वाइव द फायर और फॉरेस्ट फायर। क्लियर? So that's it for the grassland. This is mollisol soil. You can see it is very deep. Mollisol soil, देखिए mollisol soil, it is deep. It is high in organic matter. Remember this for your prelims. This is very important for prelims, guys. Very, very, very important for prelims. Fine. It is deep. It has high organic matter. It is rich in nutrients. It is rich in nutrients. Okay. और इसके सरफेस को हम मॉलिक एपीपेडॉन कहते हैं। सरफेस ऑफ द मॉलिसॉल सॉइल इज नोन एज मॉलिक एपीडॉन, इज नोन एज मॉलिक एपीडॉन। तो दिस इज द मॉलिक एपीडॉन। अगर आपको देखना है, ये मॉलिसॉल सॉइल है। यू कैन सी इट इज डीप, यहां से यहां तक कंटिन्यूस सॉइल दिख रही है आपको, और ये ग्रासलैंड में मिलेगी आपको, और ये जो है इसे कहते हैं मॉलिसॉलिक एपीडॉन, सॉरी मॉलिक एपीपेडॉन। आपको याद क्या रखना है, मॉलिसॉल सॉइल्स आर प्रेजेंट इन ग्रासलैंड, दे आर डीप, दे आर रिच इन हाई ऑर्गेनिक मैटर, दे आर रिच इन न्यूट्रिएंट। दैट्स इट, दैट्स इट। याद रहेगा मॉलिसॉल सॉइल, आई होप यू विल रिमेंबर। नाउ वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट स्लाइड गाइस, द नेक्स्ट स्लाइड। ओके, नाउ वी आर स्टार्टिंग विद द करंट अफेयर। वेरी इंटरेस्टिंग करंट अफेयर गाइस, बहुत ही इंटरेस्टिंग है ये जो दोनों मैं नेक्स्ट वाले करंट अफेयर बताना है वाला हूं ना, दीज आर वेरी इंटरेस्टिंग और मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस भी है प्रीलिम्स में। बिफोर आई गो टू द करंट अफेयर, आई एम गोइंग टू आस्क यू फ्यू क्वेश्चंस। नंबर वन, डू यू नो व्हाट इज कर्डल्ड ट्रांसप्लांट राइस एंड डू यू नो डायरेक्टली seeded rice? Yes, Kajal Singh, every day सिर्फ 11:15 की क्लास सैटरडे को नहीं होती, अदरवाइज संडे टू फ्राइडे एवरी डे। ओके, क्लियर? अब बताइए पडल ट्रांसप्लांट राइस क्या होता है एंड व्हाट इज डायरेक्टली सीडेड राइस?
ये दो चीजें आपको बतानी है बिकॉज ऑफ दिस करंट अफेयर. पंजाब फार्मर्स फाइंड अ बेटर वे टू ग्रो पैडी. दे फाउंड अ बेटर वे टू ग्रो पैडी. कौन सा? दिस इज DSR technique. Now they are using directly seeded rice technique. They are using directly seeded rice technique. Polmy, everything will be known wheat. Georgie, yes, correct. First one is a traditional plantation. First में एक nursery में rice grow करके select करके अच्छे plant transplant करते. Very good, Mukesh Lalit. Perfect. Guys, please read the comment of Mukesh Lalit. He perfectly defined the puddled transplant rice technique. He perfectly defined the puddled transplant rice technique. Clear? Understood? Second में direct seed sow करते field में. Very good. Very good. Okay? Clear? तो ये Mukesh की आप statement read कर लीजिए. तो पहला point याद रखिए. Why we are discussing this? Because पंजाब फार्मर्स दे आर यूजिंग DSR टेक्निक. Why? नंबर वन, बिकॉज देर इज अ लेबर शॉर्टेज. लॉकडाउन की वजह से क्या हुआ? ऑल द पीपल फ्रॉम उत्तर प्रदेश एंड बिहार हु वेयर वर्किंग एज अ लेबरर इन पंजाब, दे लेफ्ट. सो देर इज अ लेबर शॉर्टेज. सेकेंड रीजन है DSR टेक्निक के लिए ऑप्ट करने का, वॉटर स्कार्सिटी. एज यू नो द ग्राउंड वॉटर टेबल इन पंजाब एज वेल एज इन हरियाणा, इट इज गोइंग डाउन ड्रास्टिकली. तो वाटर स्कार्सिटी. थर्ड रीजन है कॉस्ट कटिंग. ठीक है, क्योंकि इन कॉस्ट कटिंग होती है या कॉस्ट बेनिफिट. डीएसआर टेक्निक में कम कॉस्ट आती है बिकॉज लेबर कॉस्ट कम है बहुत, वाटर रिक्वायरमेंट कम है, तो कॉस्ट बेनिफिट. ठीक है, इन तीन रीजन की वजह से डायरेक्टली सीडिंग राइस को ये ऑप्ट करें. बट सबसे बिगेस्ट रीजन ये है लेबर शॉर्टेज. दिस इज द बिगेस्ट रीजन. ओके, यस करेक्ट. चर्चिका ने करेक्ट आंसर दिया. यस वेरी गुड. स्टोन कोल्ड वॉट अ ब्यू. आपने मतलब ये पढ़ा है न्यूज और परफेक्टली आपने इसे कैप्चर किया है. ओके, वन बाय वन आपको समझना है. हा, मैंने आपको बता दिया, आपको मुकेश ने ही कमेंट में बता दिया, ये जो PTR है पडल ट्रांसप्लांट राइस में क्या किया जाता है. फर्स्ट हम क्या करते हैं, दिस इज नर्सरी. इस नर्सरी में हम पहले राइस को ग्रो करते नर्सरी में, फिर नर्सरी में से हम इसे फील्ड में लेकर जाते हैं. ठीक है, और इस फील्ड को हम कितनी बार इसे वाटर लॉक्ड रहते हैं, वाटर क्लॉक्ड रखते हैं. ठीक है, और वाटर क्लॉक्ड रखने की वजह से उसे बार बार पडल करते रहते हैं, उस वाटर को मूव करते रहते हैं विद द हेल्प ऑफ ऑक्स और विद द हेल्प ऑफ योर ट्रैक्टर. बहुत बार पडलिंग करने के बाद फिर हम ये राइस को ट्रांसप्लांट करते इनटू द फील्ड. दिस इज पडल ट्रांसप्लांट राइस. डायरेक्टली सीडेड में वी डायरेक्टली सो राइस सीड इनटू फार्म लाइक सोयाबीन. डायरेक्टली सीड को हम सो करते. फाइन, सो पहला पॉइंट यहां पे इस स्लाइड से आपको पता चला कि डायरेक्टली सीडिंग मेथड की वजह से नो स्टबल बर्निंग. मैं आपको एक एक एक्सप्लेन करूंगा क्यों स्टबल बर्निंग नहीं होती, वो भी मैं आपको बता दूंगा, डोंट वरी अबाउट दैट. तो पहला पॉइंट याद रखिए इस स्लाइड से, पीछे वाली स्लाइड से आपने देखा कि देर आर टू मेथड्स टू ग्रो पैडी और राइस. वन इज PTR और पडल ट्रांसप्लांट राइस. सेकेंड इज DSR और डायरेक्टली सीडेड राइस. DSR के बेनिफिट में पहला बेनिफिट आपने देखा नो स्टबल बर्निंग. इस स्लाइड से नो स्टबल बर्निंग. ओके, नेक्स्ट. अब यहां पर देखिए होता क्या है, फार्मर्स स्टबल बर्न क्यों करते पंजाब और हरियाणा में. व्हाई फार्मर्स बर्न स्टबल. प्लीज आंसर दिस, व्हाई फार्मर्स बर्न स्टबल. व्हाई देयर इज अ स्टबल बर्निंग इन पंजाब एंड हरियाणा, रीजन बताइए मुझे. टिल दैट टाइम आई विल जस्ट गो थ्रू द चैट विंडो, लाइव चैट. वेरी गुड स्टोन कोल्ड, आपने बहुत ही अच्छे से ये पढ़ा हुआ है शायद. करेक्ट त्रिश मोहपात्रा, यू आर करेक्ट. सो बेसिकली गाइज होता क्या था पहले कि देखिए खरीफ सीजन स्टार्ट हुआ सपोज 1 जून को, जून जुलाई अगस्त, अगस्त सितंबर, 1 सितंबर को ये राइस मैच्योर हुआ. ओके, लेकिन इन्हें नेक्स्ट वीट ग्रो करना है उसी फील्ड में, उस फार्मर को वीट ग्रो करना है,
और उसे वीट ग्रो करने के लिए उसे वीट सोइंग करनी है बाय द 15 सितंबर। उसके बाद सिर्फ 15 दिन है, 15 से 20 दिन है वीट ग्रो करने के लिए। तो उसे क्या करना पड़ेगा, राइस को कट करो, फिर उसे हार्वेस्ट करो, उसके बाद राइस मार्केट में या घर पे लेकर जाओ, ओके। और उसके बाद फिर जो राइस का स्टबल रह गया है पीछे, उसे फार्म से निकालने के लिए उसके पास टाइम ही नहीं बचता था। तो व्हाट ही यूज्ड टू डू, ही विल बर्न द स्टबल। तो उससे क्या होता था, उसका लेबर कॉस्ट बच जाता था और टाइम सेव हो जाता था, ओके। इसलिए दे यूज टू बर्न द स्टबल। स्टबल बर्न करने का मेन रीजन क्या था, शॉर्ट विंडो ऑफ 20 to 25 days बिफोर फार्मर कैन मेक फार्म रेडी फॉर द नेक्स्ट क्रॉप, फार्मर दे हैड ओनली अ शॉर्ट विंडो ऑफ 20 to 25 days, दैट्स व्हाई दे यूज टू बर्न स्टबल। बट बिकॉज ऑफ डायरेक्टली सीडेड DSR मेथड, अब उनको ये जो है ना राइस, ये मैच्योर होता है 7 to 8 days फास्टर देन द ट्रांसप्लांटेशन। तो ट्रांसप्लांट से ज्यादा इनको अभी कितने दिन मिलेंगे, 20 से 25 पहले मिलते थे, अभी इन्हें विंडो कितने की मिल रही है, 30 to 35 days की। तो इंस्टेड ऑफ बर्निंग स्टबल दे विल रिमूव दैट स्टबल फ्रॉम द फार्म एंड देन दे विल मेक फील्ड रेडी फॉर द वीट, ओके। यशश्री कुलकर्णी, नहीं दी मैंने, इज इट, आई शुड हैव डन दैट गाइज, आई एम एक्सट्रीमली सॉरी इफ आई डिड दैट, आई विल डू दैट राइट नाउ ताकि लोगों का क्लास मिस ना हो जाए, ओके। यस आई एम डूइंग दैट, जस्ट गिव मी अ मिनट। यस आई शेयर्ड ऑन द टेलीग्राम वन ग्रुप, आई एम शेयरिंग दिस ऑन अनदर ग्रुप ऑफ टेलीग्राम, लेट्स क्रैक यूपीएससी वाले, ओके। नाउ आई डिड दैट, थैंक यू यशश्री फॉर रिमाइंडिंग मी, थैंक यू वेरी मच यशश्री, ओके फाइन। तो अब देखिए यहाँ पे डायरेक्ट सीडिंग का दूसरा बेनिफिट, पहला बेनिफिट आपको क्या पता चला कि देर इज नो स्टबल बर्निंग, तो पोल्यूशन रिड्यूस हो जाएगा, ठीक है। पहला ऑलरेडी बेनिफिट पता है कि देर इज लेस लेबर कॉस्ट भी कम है, तो दैट्स इट। अब देखिए यहां पे डायरेक्ट सीडिंग कैन बी डन बाय, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हाईलाइटेड पॉइंट इज वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज लिसन टू मी केयरफुली। It can be done by sowing of pre-germinated seed into adult soil, इसे wet seeding कहते हैं, और standing water, इसे water seeding कहते हैं, और prepared seed bed, जिसे कहते हैं dry seeding। तो यहाँ पे आपको तीन चीजें पता चली, direct seeding can be wet seeding, it can be water seeding or it can be dry seeding, wet seeding का मीनिंग क्या होता है, यहां पे भी आप सॉइल को पडल कर रहे हो, लेकिन इंस्टेड ऑफ ट्रांसप्लांटिंग दी सीडलिंग से जो आपके राइस के जो स्मॉल सीडलिंग्स है उन्हें ट्रांसप्लांट नहीं कर रहे हो, आप जर्मिनेटेड सीड को सो कर रहे हो पडल्ड सॉइल में, उसे कहते हैं वेट सीडिंग। वाटर सीडिंग में क्या करते हो आप, प्री जर्मिनेटेड जो सीड्स है राइस की, यू आर नॉट ट्रांसप्लांटिंग सीडलिंग्स, आप सीड्स ट्रांसप्लांट कर रहे हो जो जर्मिनेट हुई है जस्ट, ऐसे सीड्स को आप स्टैंडिंग वाटर में अगर सो कर रहे हो तो दैट इज वाटर सीडिंग, ये भी ड्राई सीडिंग का ही टाइप है। और ड्राई सीडिंग तो सिंपल है, इसमें आप डायरेक्टली सीड्स सो करते हो, देर इज नो वाटर देर इज नो पडल्ड सॉइल। चैत्रा हट्टाली, आपको क्लास के एंड में मेरा व्हाट्सएप नंबर और यस अनिमुगन सैपलिंग्स व्हाट्सएप नंबर और टेलीग्राम लिंक दोनों मिल जाएगा, आपको क्लास के एंड तक रुकना पड़ेगा, चैत्रा हट्टाली 12:15 तक, क्लियर। इस स्लाइड से आपको क्या पता चला, why there is no stubble burning in DSR, because there is a longer window, because rice crop in DSR it matures 7 to 8 days faster than the PTR or pedal transplant rice. Aur dusri point aapko pata chali, DSR teen tarike ka hota hai, ek hota hai wet, dusra hota hai water and teesra hota hai dry, that's it. Is slide se aapko bas itna hi yaad rakhna tha.
लक्ष्मी बुरासी, वेट सीडिंग का मतलब क्या होता है? इंस्टेड ऑफ ट्रांसप्लांटिंग सैपलिंग्स ऑफ द राइस व्हाट वी डू वी सो प्री जर्मिनेटेड सीड्स। वो सैपलिंग नहीं है, वो जर्मिनेटेड सीड है। सीड्स ही शो कर रहे हैं हम, लेकिन कहां पे? पडल्ड सॉइल में, ठीक है, उसे वेट सीडिंग कहते हैं। ओके, अदर क्रॉप्स में डायरेक्ट सीडिंग ही यूज होती है लवनीश, जैसे सोयाबीन में डायरेक्ट सीडिंग है, वीट में डायरेक्ट सीडिंग होती है, सिर्फ राइस में हम ये ट्रांसप्लांट मेथड यूज करते हैं, और कुछ और क्रॉप्स है। अदरवाइज मोस्ट ऑफ द क्रॉप्स दैट वी सो दे आर डायरेक्ट सीडेड। वीट डायरेक्ट सीडिंग होती है वीट की, एटलीस्ट इन माई एरिया इट इज डायरेक्ट सीडिंग। यस, एवरीवेयर इट इज अ डायरेक्ट सीडिंग। ओके, क्लियर? इस स्लाइड से ये पॉइंट क्लियर हो गया। शुड आई गो टू द नेक्स्ट स्लाइड? ओके, अब यहां पे देखिए, कन्वेंशनल जो पडल्ड ट्रांसप्लांटिंग सिस्टम या पडल्ड ट्रांसप्लांटिंग राइस है, व्हाट इट नीड? नंबर वन, इट नीड लार्ज क्वांटिटी ऑफ वाटर। इट नीड लार्ज क्वांटिटी ऑफ वाटर व्हिच इज नॉट रिक्वायर्ड इन डीएसआर। सेकेंड, ओके, इंसान, हमारा क्लास स्टार्ट होता है 11:15 को एवरीडे एक्सेप्ट सैटरडे। सेकेंड, बिकॉज ऑफ द, देखिए, हार्ड पैन फॉर्म होता है पडलिंग की वजह से सॉइल का, तो देर आर प्रॉब्लम्स फॉर सक्सीडिंग, देर आर प्रॉब्लम्स फॉर सक्सीडिंग ग्रोथ ऑफ सक्सीडिंग क्रॉप्स। पडलिंग करने की वजह से क्या होता है, कंटिन्यूअस पडलिंग की वजह से उन सॉइल के, देखिए यहां पे, सॉइल के कैपिलरी पोर्स ब्रेक हो जाते हैं, इट डिस्ट्रॉयज सॉइल एग्रीगेट एंड इट रिजल्ट्स इनटू द फॉर्मेशन ऑफ हार्ड पैन, एंड दिस फॉर्मेशन ऑफ हार्ड पैन क्रिएट्स प्रॉब्लम्स फॉर द ग्रोथ ऑफ सक्सीडिंग क्रॉप। ये प्रॉब्लम डीएसआर में नहीं होगा क्योंकि हमने पडलिंग ही नहीं की। दिस इज नॉट अ प्रॉब्लम इन डीएसआर बिकॉज वी डिडंट डिड पडलिंग। दो प्रॉब्लम याद रखिए, पीडीआर के एक एक प्रॉब्लम मैं बताते जाऊंगा, मैं पर्पसफुली वन बाय वन बताता हूं जिससे आपको एक एक पॉइंट याद रहे। क्लियर? तो क्या होता है पीटीआर में, इट नीड्स लार्ज अमाउंट ऑफ वाटर, एंड सेकेंड, द सॉइल, पडलिंग ऑफ द सॉइल लीड्स टू द प्रॉब्लम्स फॉर ग्रोथ ऑफ सक्सीडिंग क्रॉप। दैट्स इट, वी आर गोइंग टू द नेक्स्ट पॉइंट। फाइन, सो दिस इज अबाउट द पीटीआर एंड डीएसआर, यू कैन रीड इट। दिस इज पीटीआर टेक्निक विच इज अ कॉमन पिक्चर इन नॉर्थ ईस्ट इंडिया, साउथ इंडिया एंड पंजाब, वेरी कॉमन पिक्चर इन ऑल द स्टेट्स हु ग्रो राइस, एंड दिस इज डायरेक्ट सीडिंग। दिस इज डायरेक्ट सीडिंग राइस एंड दिस इज पीटीआर। आप देख सकते हो यहाँ पे कितने लेबरर्स लग रहे हैं हमें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, और यहाँ पे कितने लगे, एक ट्रैक्टर और एक ड्राइवर, दैट्स इट। सो दैट्स वाई इट इज कॉस्ट इफेक्टिव। डीएसआर में लेबर कॉस्ट कम है, पीटीआर में लेबर कॉस्ट इज मोर। ओके, देन नाउ वी विल डिस्कस फ्यू थिंग्स। देखिए, दिस पीटीआर, इट इज वॉटर इंटेंसिव, कंबरसम एंड लेबोरियस। मतलब लेबर इंटेंसिव है, वॉटर इंटेंसिव है, ठीक है। इसकी वजह से क्या होता है, वॉटर टेबल लो हो जाता है, पर्टिकुलरली लेबर स्कार्सिटी होती है ड्यूरिंग पीक पीरियड, एज वेल एज देर इज अ डिटोरिएटिंग सॉइल हेल्थ। तीन प्रॉब्लम हो गए, लोअरिंग ऑफ वॉटर टेबल, सेकेंड लेबर स्कार्सिटी, एंड थर्ड डिटोरिएटिंग सॉइल हेल्थ, प्रॉब्लम्स टू सॉइल हेल्थ। ओके, यस, करेक्ट मुकेश ललित, इट हैपन्स। ओके बिलास राव, दैट इज अ वेरी कॉमन प्रैक्टिस। फाइन, क्लियर? देन डायरेक्टली सीडेड राइस में क्या होता है, इट इज वन ऑफ द ओल्डेस्ट मेथड ऑफ क्रॉप एस्टेब्लिशमेंट। यस, वी नो, मोस्ट ऑफ द, हम यही, लो इनपुट डिमांड है, मतलब इसकी जो लेबर कॉस्ट है कम है। जैसे देखिए एडवांटेजेस डीएसआर के, नंबर वन, इट सेव्स लेबर। सेकेंड, It requires less water. Third, less drudgery. मतलब वो पडलिंग कम करनी पड़ती है, less drudgery. Drudgery का मीनिंग होता है मेहनत या फिर पडलिंग। ओके, देन अर्ली मैच्योरिटी, क्रॉप विल मैच्योर अर्ली। ओके, फिफ्थ, लो प्रोडक्शन कॉस्ट, क्योंकि आपकी लेबर कॉस्ट कम हो रही है, नर्सरी मेंटेन करने की जरूरत नहीं, नथिंग, डायरेक्ट आप सीड सो कर सकते हो, लो प्रोडक्शन कॉस्ट। फिर सिक्स्थ बेनिफिट है, बेटर सॉइल,
soil health will be better. And most important, this is very important, remember this, less methane emission, less methane emission, क्योंकि यहां पे हम वॉटर क्लॉगिंग कर नहीं रहे ना, और अगर वॉटर क्लॉग नहीं होगा तो मार्शी एरिया नहीं बनेगा, मार्शी एरिया नहीं बनेगा तो देयर विल बी नो मिथेनोजेंस, एंड अगर मिथेनोजेंस नहीं ग्रो होगे तो देयर विल बी नो मिथेन. तो लेस मिथेन इमिशन, लेस मिथेन इमिशन याद रहेगा. इस स्लाइड, ये स्लाइड बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं वन बाय वन आपको बताता हूँ, आप भी बता सकते हो चैट में, बताइए व्हाट आर द बेनिफिट्स ऑफ डायरेक्ट सीडेड राइस वन बाय वन. आई वांट यू टू टेल यू द बेनिफिट्स ऑफ सर कैन डीएसआर कैन डू ऑन अ लार्ज स्केल ऑल्सो. यस रिचा पाठक, वी शुड डू डीएसआर ऑन लार्ज स्केल. डीएसआर लार्ज स्केल में करनी चाहिए हमने, लेकिन हम नहीं करते. उसका रीजन है, जब हम डीएसआर करते हैं ना तो देर इज अ प्रॉब्लम ऑफ वीड्स. वीड्स बहुत ग्रो होती है फार्म में डीएसआर में, तो वीडिंग की कॉस्ट बढ़ जाती है. इसलिए पीपल ट्रांसप्लांटेशन पीटीआर प्रिफर करते ओवर डीएसआर. लेकिन डीएसआर के बेनिफिट्स बहुत सारे, बताइए वन बाय वन, व्हाट इज द फर्स्ट बेनिफिट ऑफ डीएसआर. ओके, फर्स्ट बता दिया आपने, इट नीड्स लेस वाटर. व्हाट इज द सेकंड बेनिफिट ऑफ डीएसआर गाइस? यस गाइस, लेस लेबर, इट विल रिड्यूस लेबर कॉस्ट, करेक्ट. तीसरा बेनिफिट बताइए, वाटर एंड लेबर हो गया, उसके बाद लेस मिथेन इमिशन, वेरी गुड, देयर विल बी लेस मिथेन इमिशन. आपको समझ में आ गया ना व्हाई देयर विल बी अ लेस मिथेन इमिशन, व्हाई देयर विल बी लेस मिथेन इमिशन. आई होप यू अंडरस्टूड व्हाई देयर इज लेस मिथेन इमिशन. ओके, करेक्ट, यस करेक्ट. अर्ली मैच्योरिटी फोर्थ बेनिफिट है, अर्ली मैच्योरिटी. यही पे याद कर लो सब कुछ डीएसआर वाला, ये आपका एग्रीकल्चर में क्वेश्चन आने वाला है, प्रीलिम्स में भी और मेंस में भी. दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर प्रीलिम्स एज वेल एज मेंस. ओके, यस, गुड सॉइल हेल्थ, गुड सॉइल हेल्थ, वेरी गुड, नो स्टबल बर्निंग, परफेक्ट, वेरी गुड, नो स्टबल बर्निंग. That's it guys, that's it. अब आपके लिए मैं एक मेंस का क्वेश्चन फ्रेम कर रहा हूं, क्वेश्चन ऑफ मेंस, प्लीज राइट इट डाउन. ओके, यस, आप लोगों ने करेक्ट आंसर दिए सभी ने. प्रेरणा शुभा ने भी करेक्ट आंसर दिया, कांग्रेट्स प्रेरणा, गुड. अरे वैशाली राठौड, नो इट विल नॉट हैपन, अनएम्प्लॉयमेंट नहीं बढ़ेगी, डोंट वरी अबाउट दैट. ऑलरेडी देयर इज अ लेबर शॉर्टेज इन रूरल एरियाज, एवरीबडी इज रनिंग टुवर्ड्स द अर्बन एरियाज. रूरल एरियाज में लोग फार्म में खेत में काम नहीं करना चाहते, तो देर विल बी नो प्रॉब्लम ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट. वैशाली, क्लियर, अंडरस्टूड. सो गाइज, आई रोट डाउन दिस क्वेश्चन, टेल मी वन थिंग, कैन यूपीएससी आस्क दिस क्वेश्चन?
पूछ सकते हैं या नहीं क्वेश्चन यूपीएससी? यस, यूपीएससी विल डेफिनेटली आस्क यू क्वेश्चन इन जीएस पेपर 3 एग्रीकल्चर वाले पार्ट में, आपको इस पे बिल्कुल क्वेश्चन आएगा। यू शुड राइट दिस क्वेश्चन, ठीक है? पहले वाला आपको पता है, सेकंड वाला पता है, सिर्फ आपको ये पता नहीं कि व्हाई फार्मर्स प्रिफर पडल ट्रांसप्लांट राइस ओवर डीएसआर। हाँ, यू कैन डू दैट राहुल, यू कैन डू दैट, ठीक है? ये स्लाइड क्लियर हो गई सभी को? एवरीबडी क्लियर? अब हम जा रहे हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। देखिए, डायरेक्ट सीडेड जो राइस है, इसमें क्या क्या किया जाता है? सिलेक्शन ऑफ सुटेबल कल्टीवार और कल्टीवेटेड वैरायटी, ठीक है? आप ये पढ़ लीजिएगा। इसमें हमें क्या क्या करना पड़ता है? प्रॉपर सोइंग टाइम, अगर सोइंग टाइम मिस हो गया तो देयर विल बी अ प्रॉब्लम। ऑप्टिमम सीड रेट होना चाहिए, जो भी सीड है वो सब जर्मिनेट होनी चाहिए, क्योंकि पीटीआर में तो जर्मिनेटेड और सैम्पलिंग को ही हम फार्म में ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, तो ईच एंड एवरी सैपलिंग विल ग्रो, बट डीएसआर में हमने सीड सो किए तो वी डोंट नो कि कितनी सीड जर्मिनेट होके क्रॉप में या सैपलिंग में कन्वर्ट होगी। ओके ओके, क्लियर? नहीं नहीं वी शर्मा, इट्स नॉट लाइक दैट। देन प्रॉपर वीड मैनेजमेंट, द बिगेस्ट प्रॉब्लम विथ डीएसआर दो है। पहला प्रॉब्लम है ऑप्टिमम सीड रेट की गारंटी नहीं है डीएसआर में, मतलब आपने जितनी सीड्स सो की है उसमें से कितनी सीड्स प्लांट में कन्वर्ट होगी उसकी गारंटी नहीं है, तो आपको ऐसी वैरायटी फाइंड आउट करनी पड़ती है जिसका जर्मिनेशन रेट इज वेरी गुड। दैट्स व्हाई इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सिलेक्ट सुटेबल कल्टीवार और अ कल्टीवेबल वैरायटी, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट टू सिलेक्ट दैट। ओके, बता रहा हूं अभी। ओके यस, करेक्ट जॉर्जी, करेक्ट करेक्ट। तो ऑप्टिमम सीड रेट का प्रॉब्लम है, और दूसरा जो बिगेस्ट प्रॉब्लम है ना वो है प्रॉपर वीड मैनेजमेंट। प्रॉपर वीड मैनेजमेंट, क्योंकि पीटीआर में जो है ना वीड्स बहुत कम मिलेगी आपको, क्योंकि आप वो मार्शी एरिया बना देते हो ना, तो नॉर्मल वीड उसमें ग्रो ही नहीं हो सकती, नॉर्मल वीड कैन नॉट ग्रो इन दैट। तो और ये जो डीएसआर है इसमें आपने क्या किया, ड्राई सीडिंग किया है, तो अदर वीड्स ऑल्सो ग्रो, तो प्रॉपर वीड मैनेजमेंट इज वेरी इंपॉर्टेंट। ये मेनली इन दो रीजन की वजह से फार्मर्स प्रिफर करते हैं पीटीआर ओवर डीएसआर। मतलब पीटीआर में क्या है, एक बार आपने राइस ग्रो कर दिया वहां पे, बाद में आपको वीडिंग करने की टेंशन नहीं है, ठीक है? कितने ग्रो हुए है, कितने ग्रो नहीं हुए, ये देखने की जरूरत नहीं, कोई प्रॉब्लम नहीं होता। ओके, क्लियर क्लियर? बता दिया अदिति वर्मा, सब आंसर मुझे से ले लो, खुद कुछ मत करो, है ना? यस ऑब्वियसली आई एम हियर टू गिव यू द कंटेंट ना, डोंट वरी अबाउट दैट, सबका आंसर मिलेगा, फाइन। सो ये स्लाइड से ये पॉइंट याद रखने हैं आपको, दीज आर द निगेटिव्स और प्रॉब्लम्स ऑफ डीएसआर, और अगर हमें डीएसआर सक्सेसफुल करनी है तो वी नीड टू एंश्योर कि ये चीजें ना हो, ठीक है? क्लियर? सो अब ये बेनिफिट दिए, फिर से वही बेनिफिट है, यू कैन अंडरस्टैंड। देखिए, सी देयर आर सेवरल कंस्ट्रेंट्स एसोसिएटेड विद शिफ्ट फ्रॉम पीटीआर टू डीएसआर। क्या क्या कंस्ट्रेंट है? नंबर वन, वन बाय वन मैं आपको कंस्ट्रेंट बताते जा रहा हूं। फर्स्ट कंस्ट्रेंट टू शिफ्ट फ्रॉम पीटीआर टू डीएसआर इज हाई वीड इन्फेस्टेशन। This is the first constraint. Second constraint हम देखते हैं, second constraint, weedy rice will grow. मतलब जो wild rice variety है, they will grow more than the rice variety that we want to grow. ठीक है, weedy rice will grow. Third problem है soil borne pathogens, मतलब यहाँ पे insect, क्योंकि वो जो मार्शी एरिया की वजह से नॉर्मल जो निमेटोड वगैरह है ना, ये इंसेक्ट मर जाते हैं वाटर की वजह से, सॉइल बॉर्न इंसेक्ट विल ग्रो, तो हमें इंसेक्टिसाइड ज्यादा यूज करने की जरूरत पड़ेगी। करते बट दैट इज लेस, सॉइल बॉर्न इन्फेक्शन हो सकते हैं, ठीक है? और उसके बाद फिर पुअर क्रॉप एस्टेब्लिशमेंट, मतलब फोर्थ है पुअर क्रॉप एस्टेब्लिशमेंट, मतलब कितने सैम्पलिंग या कितने राइस प्लांट ग्रो हो गए, दैट वी डोंट नो, दैट्स व्हाई दिस इज इट। ओके, बाकी आप पढ़ सकते हो। तो दीज आर द प्रॉब्लम्स दैट आर एसोसिएटेड इन शिफ्टिंग फ्रॉम
फ्रॉम पीटीआर टू डीएसआर। आप ये स्लाइड अच्छे से रीड कर लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। रेस्ट वी विल डिस्कस, अगर आपको कुछ अंडरस्टैंडिंग में प्रॉब्लम आता है तो यू कैन आस्क मी। ओके, नाउ व्हाई डीएसआर? बिकॉज देर इज वाटर स्कार्सिटी, बिकॉज देर इज राइजिंग कॉस्ट ऑफ लेबर, बिकॉज देर इज स्कार्सिटी ऑफ लेबर एट पीक पीरियड, बिकॉज ऑफ एडवर्स इफेक्ट्स ऑफ पडलिंग, बिकॉज ऑफ rising interest in conservation agriculture because it best fits in cropping system. ye reason hai ki we should opt for DSR. okay, then what is the meaning of conservation agriculture? iske liye aapko sirf ek hi keyword yaad rakhna hai, zero tillage. what is the meaning of conservation agriculture? zero tillage matlab aapko simple kya karna hai, farm mein seeds fek dene hai aur chhod do. jab wo seeds grow ho jayegi aur unse jo bhi प्रोडक्टिविटी मिलती वो आप हार्वेस्ट कर लो, दिस इज कंजर्वेशन एग्रीकल्चर। इसमें क्या है, आपकी इनपुट कॉस्ट नॉर्मली कंजर्वेशन एग्रीकल्चर में इनपुट कॉस्ट इज जीरो और क्लोज टू जीरो, क्योंकि आप ना फर्टिलाइजर यूज कर रहे हो, ना ही आप पेस्टिसाइड यूज कर रहे हो, और ना ही आप टिलिंग कर रहे हो, मतलब कुछ भी नहीं कर रहे, सिर्फ सीड्स को थ्रो कर दिया और छोड़ दिया, उसे कहते हैं कंजर्वेशन एग्रीकल्चर। दिस टॉपिक कंजर्वेशन एग्रीकल्चर गाइज यू नीड टू रीड बाय योरसेल्फ, इट इज वेरी इंपॉर्टेंट फॉर आवर मेंस एग्जामिनेशन। एग्रीकल्चर वाला जो मेंस का पार्ट है इसके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इफ पॉसिबल आई विल ट्राई टू मेक अ वीडियो ऑन अन अकेडमी ऑन कंजर्वेशन एग्रीकल्चर। कल तो हमारा बायोडाइवर्सिटी वाला पार्ट ही चलेगा, कल क्या है थर्सडे ना, तो आई विल ट्राई टू मेक अ वीडियो ऑन कंजर्वेशन एग्रीकल्चर ऑन फ्राइडे इफ पॉसिबल। एक छोटा सा वीडियो बना दूंगा जिससे आपको कंजर्वेशन एग्रीकल्चर परफेक्टली समझ में हो जाएगा। पूजा वैष्णव, दैट इज वेरी डिफिकल्ट। पूजा, इफ यू नो एनी वन हु कैन ट्रांसलेट दिस कंटेंट फ्रॉम इंग्लिश टू हिंदी देन आई कैन पे दैट गाय, जिससे आपको हिंदी में भी मटीरियल अवेलेबल हो जाएगा। इफ यू नो एनी वन हु कैन ट्रांसलेट, ओके, क्लियर, अंडरस्टूड? So this is about conservation agriculture. Fine guys, okay, that's it for today. Should we stop or you want me to continue? करना है, ये छोटा सा टॉपिक है, अगर आपको बोर नहीं हो रहा है तो वी विल कंटिन्यू। ये बहुत इंटरेस्टिंग है लेकिन छोटा है लेकिन बहुत इंटरेस्टिंग है, ओके, कुछ भी नहीं होगा मुकेश, तो प्रोडक्टिविटी कम होगी, इनपुट कॉस्ट भी तो कम होगी, इसी को तो कंजर्वेशन एग्रीकल्चर कहते हैं। What do you mean by only seeds used in a single narrow line, Lavnish? What do you mean by that? Please guys tell me, you want, this is a single news, ये हमारा और 20-25 minutes ले लेगा, तो continue करना है या should we stop? Okay, Yashashree, Vaishali, V Sharma, Mani Pehalwan, they are saying continue. What about others? Okay, ठीक है, चलिए continue करते हैं। Fine, we are continuing. तो देखिए, एक उसी 13th जुलाई के ही न्यूज़पेपर में एक न्यूज़ थी दैट मिजोरम क्वेक जोन कॉट बिटवीन टू जियोलॉजिकल फॉल्ट्स। मिजोरम क्वेक जोन, मिजोरम में अर्थक्वेक आया रिसेंटली, उससे रिलेटेड ये न्यूज़ है, कॉट बिटवीन टू जियोलॉजिकल फॉल्ट्स। ओके, तो अब यहां पे देखिए, अच्छा अब दो लोगों ने कहा नो, ठीक है मैं शॉर्ट में कंप्लीट करता हूं, ठीक है थोड़ी देर में 12:30 तक कंटिन्यू करेंगे हम, फिर बाद में स्टॉप कर देंगे। ओके, देखिए अब इस स्लाइड से आपको क्या याद रखना है, द नेम्स ऑफ टू फॉल्ट्स फ्रॉम मिजोरम, वन इज चूर चंदपुर माओ फॉल्ट, दिस इज द वन फॉल्ट प्रेजेंट इन मिजोरम, चूर चंदपुर माओ फॉल्ट, एंड दिस इज द अनादर फॉल्ट द मत फॉल्ट। पहला पॉइंट फॉर योर प्रिलिम्स, चूर चंदपुर माओ फॉल्ट इज लोकेटेड इन, यस यस लवनीश करेक्ट, चूर चंदपुर माओ फॉल्ट इज लोकेटेड इन विच स्टेट, आपका आंसर क्या होगा? ओके, आपकी क्लास है दूसरी, ओके राहुल जस्ट वेट फॉर, ये इतनी स्लाइड कंप्लीट करके हम स्टॉप कर देते हैं, नो प्रॉब्लम। देखिए आई डोंट वांट यू टू मिस अदर क्लासेस, क्योंकि हमने एक घंटे के लिए वन आवर का ही सेशन रखा है, तो वी विल फिनिश दिस इन वन आवर ओनली, रेस्ट हम वी विल कंटिन्यू टुमारो। तो अब यहाँ पे देखिए, दिस चूर चंदपुर माओ फॉल्ट इट इज लोकेटेड इन मिजोरम as well as the Mat fault is also located in Mizoram. just ye do fact yaad rakhiye for your prelims, rest we will continue tomorrow guys, okay, rest we will continue tomorrow, okay।
कल सुबह 11:15 को हम ये कंटिन्यू करेंगे। जो नए स्टूडेंट है, ओके ओल्डर स्टूडेंट, बिफोर यू लीव जस्ट रिमेंबर व्हेनेवर यू सब्सक्राइब टू अनअकैडमी डोंट फॉरगेट टू यूज दिस कोड SKVS फॉर 10% डिस्काउंट, कोड ऑफ सक्सेस। सक्सेस से स्टार्ट होता है KU, कश्मीर यूनिवर्सिटी बीच में है, याद होगा नाम अजीब है, बिल्कुल याद रहेगा वी शर्मा, आई विल इंश्योर कि आपको याद रहेगा, डोंट वरी अबाउट दैट। ओके तो SKVS कोड, अब जो नए स्टूडेंट है प्लीज से हाई इन द कमेंट बॉक्स, जितने भी नए स्टूडेंट है वो कमेंट बॉक्स में हाय कहेंगे, प्लीज से हाय। तो आपके लिए मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहता हूं। पहली बात, फर्स्ट थिंग, दिस इज माय व्हाट्सएप नंबर, अगर आपको कोई भी डाउट है यूपीएससी रिलेटेड या अनअकैडमी रिलेटेड, यू कैन मैसेज मी ऑन व्हाट्सएप, ओके आई विल आंसर योर। अदिति वर्मा, मंडे टू सैटरडे जो भी मैं पढ़ाऊंगा वो संडे टेस्ट का सिलेबस होगा, ओके ये एक हो गया। दूसरा, दिस इज माय टेलीग्राम चैनल, तो आपको ये सारी नोट्स जो है ना इनकी पीडीएफ मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। ओके ओके क्लियर। उसके बाद मेरी जो क्लासेस है वो मैं हर रोज एवरीडे 8 AM, सौरभ दास यू आर टू लेट, माउली चंदू माउली किसे हाय कह रहे हो अभी आप, आई एम स्टिल हियर, 8 AM को मेरा क्लास होता है अनअकैडमी लर्निंग ऐप पे एवरीडे, दिस इज एवरी डे एंड इट इज अ फ्री क्लास अनअकैडमी लर्निंग ऐप। आप में से हर कोई इस क्लास में रोज सुबह 8 बजे आएगा, दिस इज माई ऑर्डर गाइज, आई वॉन्ट एवरीबडी इन माई 8 AM क्लास टुमारो अनअकैडमी पे, बायोडाइवर्सिटी डिस्कस कर रहे, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है। दूसरा, 11:15 AM का क्लास होता है, जो अभी आप प्रेजेंट हो, ये यूट्यूब पे होता है और ये क्लास मेरा होता है सिर्फ संडे टू फ्राइडे, सैटरडे को हम ऑफ लेते हैं, ठीक है। और तीसरा क्लास होता है मेरा 1:30 PM का, ये क्लास उन लोगों के लिए जो 2020 की प्रीलिम दे रही है, इट इज अ क्रैश कोर्स, 80-day क्रैश कोर्स है जिसका नाम है राइज 2, और ये उनके लिए हु आर अपीयरिंग फॉर 2020 प्रीलिम्स, ओके। और ये क्लास होता है सिर्फ संडे टू थर्सडे, संडे से थर्सडे। सो दिस इज माय टाइम टेबल गाइज, प्लीज फॉलो मी ऑन अनअकैडमी, डेडिकेट हैट्स टू मी ऑन अनअकैडमी एंड यूज SKVS कोड टू सब्सक्राइब टू अनअकैडमी सो दैट यू विल गेट 10% डिस्काउंट। दैट्स इट फॉर टुडे गाइज, थैंक यू वेरी मच फॉर ज्वाइनिंग मी, सी यू बाय 1:30 PM। की यशस्वी मैंने की हुई है, ऑलरेडी की है 8 AM की लिंक मैंने टेलीग्राम पे ऑलरेडी अपलोड की है यशस्वी, मॉर्निंग में ही कर दी थी मैंने, ठीक है, फाइन। So that's it guys. Thank you very much. Bye-bye. Take care.